नमस्कार फ्रेंड्स, आप सभी का मेरे YouTube चैनल में स्वागत है। और मैं आज आपके लिए लाया हूँ एलिमेंट्स का कफ रिलीफ फार्मूला, और जो तीनों तरह की खांसियों पर काम करता है फ्रेंड्स। जो आपकी गीली हो, चाहे सूखी हो और चाहे इन्फेक्शन वाली हो। सबसे बड़ी बात है, ये शुगर फ्री है। इसे शुगर पेशेंट भी यूज़ कर सकता है। और इसमें तुलसी है, वसा का 7 इफ़ेक्टिव हर्ब्स हैं, अच्छाइयों के साथ है। और इसके बारे में और जानकारी लेते हैं फ्रेंड्स। बात करते हैं मार्केटिंग की, तो मार्केटिंग करता है इसका इंडिया शॉपी, जो यूनिट ऑफ MI लाइफस्टाइल मार्केटिंग ग्लोबल का है। इसमें कस्टमर केयर में नंबर भी है, जो मंडे से फ्राइडे 11 से 6 PM खुलता है। अपना फीडबैक भी दे सकते हैं। मेल ID भी है, मेल भी कर सकते हैं फ्रेंड्स। जिस मैन्युफैक्चरिंग करता है फ्रेंड्स, वो मुल्तानी फार्मास्यूटिकल्स करता है, जो टॉप ब्रांड है इंडिया का। और बात करें, मेड इन इंडिया है, इंडिया में बनता है। और एलिमेंट्स वेलनेस का कफ रिलीफ फार्मूला है, जो हमारी खांसी को सही करता है। जो बलगम वाली खांसी है, उसको बलगम को पतला करके बाहर निकालता है। मुलेठी हमारे गले को, कंठ को एकदम बहुत अच्छा वो देती है, सुंदर आवाज़ प्रदान करता है। और बात करें एलिमेंट्स ब्रांड्स को फ्रेंड्स, 2019 में बेस्ट हेल्थ केयर ब्रांड से नवाजा गया है फ्रेंड्स। और वो भी टाइम्स ऑफ मीडिया ग्रुप के ज़रिए। भारत का बहुत बड़ा मीडिया ग्रुप है। और भारत सरकार जो कह रही है फ्रेंड्स, आयुष के ही प्रोडक्ट यूज़ करने चाहिए हमें। आयुष प्रीमियम का प्रोडक्ट है हमारे पास, सर्टिफिकेट है। ये क्या कहता है, क्वालिटी यू कैन ट्रस्ट मी, क्वालिटी जो इस पर आप विश्वास कर सकते हैं फ्रेंड्स। और इसके बारे में जानकारी लेते हैं। इसमें क्या क्या डला हुआ है फ्रेंड्स। तुलसी है, वसाका है, कुलांजन है, जष्ठी मधु है। इसमें सब डले हुए हैं फ्रेंड्स। इसमें ये भी लिखा हुआ है कि इसकी तुलसी का कौन सा भाग डला हुआ है, LF पत्ता डला हुआ है। और जितने भी जो कुछ डले हुए हैं फ्रेंड्स, सब API फार्मूले के साथ डले हुए हैं। API आयुर्वेदा फार्मा कॉपी ऑफ इंडिया एक ग्रंथ है, जिसके अनुसार ये प्रोडक्ट तैयार हुआ है। और उसी के आधार पर इसको आयुष प्रीमियम का सर्टिफिकेट मिला हुआ है फ्रेंड्स। इसके अलावा पीपली भी है, बनास्पा है, कंटकारी है, सट्टी है, सतपुरिया है। बहुत सारे हर्ब्स हैं फ्रेंड्स, और सबरे उचित मात्रा में डले हुए हैं। डोजेज के बारे में जानकारी लेते हैं फ्रेंड्स। तो दिन में 2 बार टीस्पून लेने हैं। अगर बड़े हैं तो बड़ा चम्मच लेना है, अगर छोटे बच्चे हैं तो छोटे चम्मच देना है। अब कहाँ पर रखना है फ्रेंड्स, को ठंडे स्थान पर रखना है। और रिप्लेस कैप टाइटली आफ्टर ईच यूज करने के बाद ढक्कन को टाइट कर देना है। सेक द बोतल वेल बिफोर यूज, मतलब बोतल को यूज करने से पहले उसको अच्छी तरह से हिलाना है। प्रोप्राइटरी आयुर्वेदिक मेडिसिन, ये प्रोप्राइटरी आयुर्वेदिक मेडिसिन में आते हैं फ्रेंड्स। इन्हें डॉक्टर की सलाह के बिना भी ले सकते हैं। इसका जो नेट वॉल्यूम है वो 100 ml का है फ्रेंड्स। इसमें MRP 195 रुपये की है। इसमें एक्सपायरिंग डेट भी है, पैकिंग डेट भी है। 3 साल का फ़र्क है एक्सपायरिंग और MRP में। 11/20 है, एक्सपायरिंग 2023 है फ्रेंड्स। और 100 ml का है फ्रेंड्स। रिव्यू की बात करें तो मैंने इसको बहुत लोगों को दिया है। सबसे बड़ी बात, मैंने अपने खुद पर ही पहले आजमाया है। मेरे खांसी थी, वो मैंने बहुत सारी मार्केट की दवाई खाई थी, उनसे मेरे को आराम नहीं मिला। मैंने ये खाली 2 cc पिए हैं फ्रेंड्स। तो मेरी जो खांसी वो जड़ से ख़त्म हो चुकी है। और मेरी दी हुई जानकारी आपको कैसी लगी फ्रेंड्स, कमेंट्स में बताएं। लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें मेरे चैनल को।